एक रोगी की आज 14 नवंबर 18 को मौत हो गई है। यह रोगी टोरी जंक्शन स्टेशन मास्टर दिलीप पांडे की मां है। इस रोगी को टोरी अलोदिया से 108 एम्बुलेंस के सहारे सीएचसी ले जाया जा रहा था, लेकिन यह रोगी क्रॉसिंग पर 25-30 मिनट तक फंसी रही और यहीं पर इस रोगी का सांस बंद हो गया है। बाद में क्रॉसिंग खुलने के बाद इसे स्थानीय सीएचसी ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। हमारी पार्टी सीपीआईएम लगातार क्रॉसिंग पर फ्लाईओवर ब्रिज की मांग को लेकर आंदोलन चला रही है, मांग कर रही है। ग्रामीण भी मांग कर रहे हैं। उसके बाद भी यह सरकार फ्लाईओवर ब्रिज बनाने के लिए अनदेखी कर रही है और इस क्रॉसिंग पर फंसकर अब तक सैकड़ों लोगों की जान जा रही है। और इस समस्या की राज्य की भाजपा की रघुवर दास सरकार अनदेखी कर रही है। यह लगातार यहाँ मौत होते यह सरकार देख रही है। यह संवेदनहीन सरकार है। अगर इसे फ्लाईओवर ब्रिज यहाँ तत्काल नहीं बनाया गया तो सरकार के प्रति यहाँ के लोगों का, यहाँ ग्रामीणों का आक्रोश बढ़ता जा रहा है और कभी यह आक्रोश